सोने का सही तरीका, वो भी साइंटिफिक तरीके से, इन विशेष स्थितियों में जरूर जाने। 1. जब खर्राटे आए तो साइड या पेट के बल सोएं। 2. जब एसिडिटी हो तो सिर को ऊंचा रखें। 3. जब गर्दन दर्द हो तो टॉवेल को गर्दन के नीचे लगाएं। 4. जब कंधे में दर्द हो तो ऊंचा तकिया लगाएं। 5. जब पीठ दर्द हो तो घुटनों के नीचे तकिया रखें। 6. जब पैरों में ऐंठन हो तो सोने से पहले पैरों में ऐंठन वाली जगह पर मसाज करें, इससे फायदा मिलेगा और ऐंठन दूर होगी।